वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्स न्यू ब्लॉग। दोस्तों बता दें कि मेडिसिन से रिलेटिव कैसी भी जानकारी आपको चाहिए तो हमारे इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों हम बता दें कि सिनारेस्ट ड्रॉप के बारे में, जिसका कंपोजिशन है पैरासीटामॉल, फेनिलेफ्राइन और हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरोफेनमाइन और मेलिएट ड्रॉप है। दोस्तों बता दें कि यह लिक्विड में आता है। इसकी MRP की बात करें तो 71 रुपीज़ में आता है और यह 15 ml में रूप में इसे दिया जाता है। यह सभी मेडिकल स्टोर से पर ले सकते हैं। दोस्तों बता दें कि यह ड्रॉप सर्दी जुखाम, फीवर, सिर दर्द और बदन दर्द के रूप में इसे बच्चों को लिए यह दिया जाता है। और एज की बात करें तो डॉक्टर के अनुसार ही इसे दिया जाता है। कंपनी की बात करें तो दोस्तों इसे सेंट्यूर से इथी ड्रॉप किया गया है। दोस्तों ये भी बता दें कि यह पीडियाट्रिक यूज के लिए ही इसे दिया जाता है। इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें पैरासीटामॉल 125 mg और फेनिलेफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 mg और मेलिएट जो कि 1 mg के रूप में इसे परचेज किया गया है। दोस्तों इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट जो कि उल्टी, दस्त होना या किसी भी प्रॉब्लम में हो तो इसे तुरंत ही डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। दोस्तों बता दें कि 6 से 12 महीने के अंदर के बच्चों को 12-12 बूंद दिया जाता है और 1 से 6 महीने के अंदर के बच्चों को 6-6 बूंद के रूप में इसे दिया जाता है। और इसे आप डॉक्टर से सलाह लेकर ही इस ड्रॉप का यूज कर सकते हैं।